दोस्तों चिकन का कटिंग हो गया है, देख सकते हैं आप लोग। पूरा 3 kg चिकन है। और इधर देख सकते हैं दोस्तों पोट और कलेजी है और पैर भी है। और इधर देखिए कुत्ता के लिए इधर है भोटी यानी कि पचोनी। तो कितना इधर कुत्ता को खिलाएंगे। हम लोग का प्याज रेडी हो गया। अब इसमें चिकन को है तो डाल रहे हैं। देखिए चिकन ऑलरेडी फाइनली चिकन डाला गया। इधर कुछ बचल है।